बल्लू मुझे तो ऐसा लगा हमारी जिंदगी नई पैदल ही निकल जाएगी। हाँ ताऊ, हमें भी गाड़ी नसीब नहीं होने की दिक्कत। हमारा तो बाप घसीटता राम, वो भी ऐसे ही पैदल पैर घसेड़ता घसेड़ता मर गया। गाड़ी में बैठना ना ही नसीब होया, हम भी ऐसे ही निकले। और मुझे तो भैया अपनी औलाद में भी कोई सकोप ना दिख रहा, बेबी ऐसे ही फिरेंगे। ताऊ जी, कहीं लंबा हाथ मारना पड़ेगा, तभी इस गरीबी से निकलेंगे। हाँ तो मार हाथ, मना कौन कर रहा? हाथ की जगह और अच्छी लात मार और बढ़िया रहेगा। ताऊ चोरी करनी पड़ेगी। है अरे करने ले चोरी, क्या दिक्कत है? हम तो वैसे भी शकल से चोरी लगा। हाँ तो आज रात आ जियो। बल्लू आजा चुप, इन्होंने तो कुत्ते पाल रखे हैं, कौन से घर में लिया है ये? भौ भौ करके पूरे जिले को उठा देंगे। अरे मैं देखो ही ना सालों को। चुप हो जाओ सालों, गेट पे फाड़ दूंगा तुम्हारा। अरे ताऊ जी कहाँ गए? ताऊ जी अरे हाई हूँ इनका गेट तोड़ सालों का, एक आध कुल्ली तरफ खींच ले पकड़ कर। ये कुत्ता दिमाग खराब कर दिया। आ जाओ रे को, बस हो गई चोरी। लोकेशन ऐसी चुनी जहाँ कुत्ते पल रही है। आज चोर बनेगा रे तू बल्लू, आजा।